तंबी भाई क्या कर रहे हैं आज, क्या स्पेशल है? स्टार्टर बना रहा सेल्फ स्टार्ट ओल्ड गाड़ी के। गाड़ी कौन सा गाड़ी है? ओल्ड फैशन है, ओल्ड गाड़ी। यही है ये गाड़ी? वो 25 साल का जुना है, 25 साल का जुना है। अच्छा, ये पूरा भी खोल रहे तुम? बोल रहे स्टार्टर सेल्फ लगा रहा, सेल्फ। इसमें सेल्फ लग जाएगा? पुरानी गाड़ी में? हाँ लग जाएगा। बताओ जरा से, वो पुराना सामान बताओ जरा, निकाला हुआ। किधर लगेगा सेल्फ? पुराना पुराना बताओ, हाथ में बताओ। पुराना ये। अच्छा, ये अभी पुराना कहाँ से निकाले तुम? ऐसा रहता है, ऐसा रहता है, जुना है। अच्छा, नया लगाएगा। अभी नया लगाओगे? हाँ। तुम नया भी कहाँ दिखा सकते हैं? नया कहाँ है? वो क्या है? सल्फर स्टार्टर है। अच्छा, यही लगेगा अभी? हाँ ये लगाएगा। देखते रहो। ये इसका वायरिंग किट है क्या? जो वायरिंग का है। अच्छा, ये वायरिंग किट साथ में आता सब? हाँ। वो क्या है हाथ में, क्या है? देखिए भाई लोग, ये देखो, ये अपना तंबी भाई है, ओल्ड गाड़ी फैशन प्लस में सेल्फ स्टार्ट लगा रहे हैं। ये जो है बैंड्रा ईस्ट में सर्विस रोड, माड़ा के सर्विस रोड के इधर। ये देख लो, ओल्ड स्प्लेंडर गाड़ी है, पूरी गाड़ी खोले हुए, एक दे सकते हो। और ओल्ड बुलेट की काम भी कर लेते अच्छे खासा, ज्यादा ओल्ड बुलेट के काम स्पेशलिस्ट है ये पूरी गाड़ी रिस्टोर उन्होंने किए थे। चलो भाई लोग, जब स्टार्ट होएगा लगाते से मैं तुमको बताता हूँ।